तो एक लड़की मिली थी। वो लड़की जो है वो एक्चुअली इसकी कजिन थी। वो जो तुम्हारे पीछे पड़ी थी? यस, दैट गर्ल। वो मेरे ख्याल में हमें चलना चाहिए, गाड़ी ठीक हो गई होगी। दिमाग ठीक हुआ तुम्हारा? चलें। ओके जी, थैंक यू सो मच, टेक केयर, अल्लाह हाफिज।